मैं आज आप लोगों को दिखाने वाला हूँ कि वाटर हीटर कैसे बनाते हैं घर पे। ठीक है, घर पे वाटर हीटर बनाने के लिए चाहिए ये कॉपर का प्लेट जो आप देख रहे हो टेबल पे रखा है मैंने। और कॉपर प्लेट चाहिए, और आप लोगों के पास अगर कॉपर प्लेट ना हो तो ये जो लोहे का प्लेट भी लगा सकते हो। ठीक है, अगर कॉपर कॉपर का प्लेट हो तो अच्छा है। ये काट का टुकड़ा लिया है मैंने, और ये कॉपर का प्लेट है। मेरे पास भी कॉपर का प्लेट नहीं था, तो मैं जो कॉपर का पाइप है ना वो लेके हथौड़ी से मार मार के इसको प्लेट बना दिया। ठीक है, तो कॉपर का प्लेट अभी इसका का टुकड़े पे लगाना है। दो साइड पे दो कॉपर का टुकड़ा लगाना है स्क्रू से। आप लोग देखते रहिए मैं कैसे लगाता हूँ इसको। दोस्तों एक बात आप लोग को ख्याल रखना ज़रूरी है कि ये जो वाटर हीटर है आप लोग लोहे के बाल्टी या स्टील के बाल्टी में नहीं डाल सकते। इसको सिर्फ प्लास्टिक के बाल्टी में ही डाल सकते। प्लास्टिक के बाल्टी में ही पानी को गर्म कर सकते, क्योंकि ये अगर लोहे के बाल्टी में आप लोग डाल दोगे तो शॉर्ट सर्किट हो जाएगा, करंट लग सकते हैं। जब ये पानी को आप लोग गर्म कर रहे हो तब पानी को छूना मत, क्योंकि ये खुला हुआ है और हाथ पे करंट लग सकता है। ठीक है, झटका भी दे सकता है आप लोगों को, इसीलिए छूना मत। जब तक इसमें पावर रहेगा छूना मत। जब पानी गर्म हो जाएगा 10-15 मिनट में पावर कनेक्शन खोल के छूना है। ठीक है, इसके पहले नहीं छूना है इसको। के घर पे अगर बच्चे हो तो इससे दूरी रखना, क्योंकि ये बहुत खतरनाक है अगर छू लिया तो जब पानी आप लोग गर्म कर रहे हो तो ये कि ऐसी जगह पे आप लोग को रखना है जहाँ पे बच्चे छू नहीं सकता। आप लोग भी मत छूइए, क्योंकि झटका लग सकता है। ठीक है, मार्केट पे जो मिलता है उससे भी झटका लगता है, इसीलिए कि किसी को भी मार्केट से जो खरीद के लाया उसको भी छूना मत पानी गर्म करते वक्त, और इसको भी छूना मत। ठीक है दोस्तों, ये जो प्लेट है कॉपर का प्लेट लगा के अभी तैयार हो गया। पीछे एक हुक लगाना है बाल्टी में अटकाने के लिए पानी गर्म करते वक्त। ठीक है, तो पहले हुक लगा लेता हूँ। दोस्तों मैंने हुक भी लगा दिया है। अभी फिलहाल पानी गर्म करने का बारी है। देखो पानी बिल्कुल गर्म हो रहा है, इसमें भाप भी निकल रहा है। पानी बिल्कुल गर्म हो रहा है। ये 15 मिनट हो गया मैं लगा रखा हूँ। इसमें एक बाल्टी पानी है लगभग, तो 15 मिनट इसमें 15 मिनट तक मैं इसके लगा रखा हूँ। इसको पानी में लगा रखा हूँ, तो लगभग पानी गर्म हो चुका है। तो इसी तरह आप लोग घर पे भी बना सकते हो। ये जो ठंडे का मौसम है इसमें आप लोगों को ये बहुत काम आएगा। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और सब्सक्राइब तो कर ही लोगे, और बहुत सारा दोस्तों को शेयर भी कर देना, क्योंकि ये बहुत सारा दोस्तों को चाहिए। जितना सारा दोस्त आप लोगों का है सभी दोस्तों को ये ठंडे मौसम में चाहिए, तो सभी दोस्तों को शेयर करना। ठीक है, बिल्कुल आप लोग ये बाल्टी जो यूज़ करना है इसमें प्लास्टिक का बाल्टी यूज़ करना है, और इस
इसको बच्चे के पहुंच से दूर रखना है और पानी गर्म करते वक्त इसको नहीं छूना है, इतना ही ख्याल रखना है। और ये जो वाटर हीटर है बहुत कम लागत में तैयार हुआ है, इसलिए आप लोग इसको घर पे भी बना सकते हो। ठीक है, थैंक यू।